कैलिपर है ये आवाज़ कर रहा है, खट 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 आवाज़ है। हैंडल थोड़े से भी झटके में खट खट बज रहा है। ये जीटी में प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होने वाले भाई। यहाँ पास एक जीटी, दो जीटी, अब बस तीसरी जीटी भी है और तीनों अलग अलग कलर की है। हो गया क्लच वायर रे। एक तो ये गर्मी और दूसरा ये जीटी में प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होने वाले भाई, दिमाग ख़राब हो गया है। तो हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अनकट ब्लॉग। स्वागत है आपका, कैसे हो आप सब। तो हमारे जीटी में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। प्रॉब्लम ये मेरे को लग रहा है कॉन्सेप्ट का प्रॉब्लम है। हैंडल थोड़े से भी झटके में खट खट बज रहा है, तो मतलब मैं थोड़ा सा भी स्पीड नहीं दे पा रहा हूँ। ये थोड़ा सा एकदम प्लेन रोड है, सीधा रोड है, तो थोड़ा बहुत स्पीड बढ़ा पा रहा हूँ, वरना मैं गली में भी ना क्या बताऊँ इतना स्लो जा रहा हूँ। आपको आवाज़ का डेमो देता हूँ। आया खड़खड़ खड़खड़ हुआ, वो थोड़े से भी गड्ढे में हो जा रहा है भाई नॉर्मल से। तो ये प्रॉब्लम आ गई है हमारे जीटी के साथ। और मैं बहुत दिनों के बाद चला रहा था। मैं चाह रहा था भाई बढ़िया से घूम के आऊँगा, लेकिन भाई बताया कि इसमें प्रॉब्लम है, तो इसको सॉल्व करवाने के लिए जाना है। पहले मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा था, बोल रहा था हैंडल से आवाज़ आ रहा तो कभी कभी आ जाता था अच्छा स्पीड में, गड्ढे में पड़ता था तो, लेकिन अभी हल्के हल्के से में आवाज़ आ जा रहा है। तो ये थोड़ा सा सीरियस इशू है। तो भाई ये गाड़ी को भगाना ही रहता है, ये गाड़ी भगती है तो इसको ऐसे इतना धीरे तो मैं चला नहीं पाऊँगा, तो इस वजह से इसको सॉल्व कराना ज़रूरी है। फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ, चेकअप करा लेता हूँ भैया इसका कौन सेट का प्रॉब्लम है, क्या क्या चीज़ का प्रॉब्लम है, फिर क्या इसका सॉल्यूशन है। आज ही हो पाएगा तो आज ही करा लेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा तो फिर थोड़ा रुक के कराएंगे। सो लेट्स सी, देखना फिर आवाज़ आएगा ना। थोड़ा थोड़ा गड्ढा भाई, थोड़ा थोड़ा, तो डर लग रहा है कुछ हो मत जाए, पता है, इस वजह से एकदम आराम से चल रहा हूँ मैं। हमारी जस्ट लेफ्ट में पुलिस की गाड़ी है, अंदर ना कर दे भाई गाड़ी के साउंड की वजह से। अभी तो चेकिंग भी बहुत ज़ोरों शोरों से चल रही है भाई, क्या बताऊँ। बहुत संभल के चलाना है भाई। ठीक है। हाँ क्या बोले भाई? लोकल बिलासपुर से ही हूँ। हाँ 20 दिखा। अरे यार सिग्नल पर रुकना पड़ेगा। आप भी यहीं से हो लोकल? तो कहाँ पर रहते हो? बढ़िया बढ़िया। आपका लोकल सेटअप कितना पड़ेगा मेरे को? क्या चीज़ का सेटअप? अच्छा, आपके ऊपर डिपेंड करता है यार, आजकल तो अच्छे रेंज में आ जाता है। जैकेट ग्लव्स बोल रहे हो ना? हाँ ये भी कैमरा है क्या? यहाँ पर लगा सकते हैं, लगाने का जगह दिया है, लगाया नहीं है उसमें। अच्छा हाँ, अभी भगा नहीं सक रहा, थोड़ा सा हैंडल में ना दिक्कत आ गया है उसे। हाँ तो उसी को ठीक कराने के लिए जा रहा हूँ।
चले फिर मिलते हैं कभी। अरे बाप रे, अरे रे रे रे, ओ माय लॉर्ड। चलो तो भैया अपन पहुंच गए बहादुरगढ़, और भैया से चेक वेक कराते हैं क्या सीन है, कैसा सीन है, ठीक हो पाएगा, आज हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, कल हो पाएगा। तो भाई अपने गाड़ी का काम शुरू हो गया है। हमको पता चला है कि ये जो कैलिपर है ये आवाज़ कर रहा है, खट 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 खट, और दूसरा इसको भी टाइट कर रहे हैं हैंडल को। उसके बाद देखेंगे आवाज़ आ रहा होगा तो फिर सॉल्व करेंगे, नहीं तो फिर क्या का है पता चलेगा, कौन सेट का है कि क्या है पता ही नहीं है अभी। लेकिन अभी फ़िलहाल में ब्रेक कैलिपर है उसका तो पता चल गया है कि वो खट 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 आवाज़ कर रहा है। वो भी उसमें जो रबड़ लगे रहता है ना, उसको मेरे यहाँ की डॉगी काट के निकाल दी, इस वजह से है। आवाज़ है, ये आवाज़ कर रहा है इधर से, एक रबड़ निकल गया इसका यहाँ पास का, ये वाला। आ गया हमारा हीरो। आएगा लगभग हो ही गया है। रुकना है, ये कहाँ पर दिखेगा बताऊं? ये वाला नट है, ये इधर देख, यहाँ से देखना, ये है ना। तो भाई अपना जो सामने ब्रेक है वो तो ठीक हो गया है, पीछे का ये नहीं लग पाया है और उसी के वजह से ये आवाज़ आ रहा है। बाकी यहाँ पर वैभव भैया की भी जीटी आ गई है, वैभव भैया भी साथ आ गए हैं। हम लोग सोच रहे हैं कि अभी तो कुछ दिन फ्री हैं तो फिर जीटी वाला कुछ वीडियो बनाए, क्योंकि यहाँ पर एक जीटी, दो जीटी, बस तीसरी जीटी भी है और तीनों अलग अलग कलर की है भाई। मस्त। जहाँ चलना है चलो, चल रहा बताओ, जहाँ चलना है चलो। चलो तो भाई अपने गाड़ी का काम तो हो गया, एक बार प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ, देखना यहाँ पर गड्ढे में पड़ेगा तो आवाज़ नहीं आएगा, ठीक है। लग रहा है अजीब, थोड़ा सा हैंडल अजीब लग रहा है।
हाँ शेरदा। अरे हैंडल सच में इसका बहुत वो लग रहा है यार मूव करने में ना। हाँ आपका ये भी खराब हो गया है, क्लच वायर है, क्लच वायर उसका जो क्लच वायर रेडिएटर फाड़ देगा, यहाँ टच हो रहा है, निकल गया यहाँ, वोल्ट निकल गया, ये क्लच वायर निकल गया यहाँ यहाँ रखा निकल गया, घस देता है वो रेडिएटर, घस देता है, करवा लीजिए। ओके। तो गाइस हम लोग सभी को छोड़ के वापस निकल रहे हैं, मैं, रोशन भाई और वैभव भैया। अपने गाड़ी का काम हो गया, आगे पीछे दोनों का आवाज़ भी नहीं आ रहा। जो हैंडल थोड़ा सा हैवी लग रहा है, हो सकता है मेरे मन का वहम हो, क्योंकि प्रतीक भैया को अभी चलाने के लिए दिया तो बोले वैसा कुछ नहीं है। मिलते हैं कल, गुड नाइट। अब साला मेरे को GT ज़्यादा चलाना पड़ेगा लग रहा है। मिलते हैं कल इवनिंग में कुछ प्लान करते हैं। So yes guys, that's it for this video. मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ किसी और दिन, तब तक के लिए दिस इज विकरण सिंह साइनिंग ऑफ एंड यू वर वाचिंग अनकट।